जानवरों के बारे में 5 इंटरेस्टिंग फैक्ट्स। क्या आपको पता है इंसानों की तरह जानवर भी सांस लेते हैं, लेकिन बिच्छू एक ऐसा क्रिएचर है जो अपनी सांस को 6 दिन तक रोक सकता है। नंबर 2 है टर्माइट, जिसे दीमक बोलते हैं। इनका काम होता है लकड़ी खाना, लेकिन अगर आप इनके आसपास ज्यादा शोर वाला म्यूजिक चला दोगे तो ये और तेजी से लकड़ी खाएंगी। नंबर 3, एक कॉकरोच 9 दिन तक अपना सर कटने के बावजूद भी जिंदा रह सकता है। कमाल की बात तो ये है कि 9 दिन बाद भी इसकी मौत की वजह भूख होती है। नंबर 4, झींगा एक ऐसी मछली है जिसके खून का रियल में कोई कलर नहीं होता, लेकिन जब इसका खून बाहर निकलता है तो ऑक्सीजन के साथ मिलकर इसका खून का कलर नीला हो जाता है। नंबर 5, दुनिया में सांप एक ऐसा जानवर है जो आंख खोल कर सोता है, क्योंकि सांप की पलकें ही नहीं होती।